कुणाल है किधर भाई? काफी दिन से गुम लगा पड़ा है। साला जिसको कॉल लगाओ यही कॉलर ट्यून आ रही है। बहुत हो गया है खांसना, अभी एक फाइनल ट्राई करता हूं, अगर वापस खांसने फोन फेंक के मारूंगा। दूसरे फोन से ट्राई करता हूं। अरे यार हद होती है यार, किसका फोन है ये? गॉड, इसका कॉल सामने से है। मैं एक और बारी खांसने का कॉलर ट्यून नहीं सुन सकता। इनकमिंग कॉल में कहां से आ रहे हैं? हेलो हेलो, अरे ओ सुन कुणाल, साले फोन क्यों काट रहा है? अरे मैं तेरा फोन नहीं काट रहा था, ये बार बार आ रहे खांसने का कॉलर ट्यून आ रहा है। अबे वो कॉलर ट्यून नहीं थी, सच में खांस रहा था मैं। बहुत खांसी हो गई है। तो साले हेलो तो बोल, हेलो बोलने से पहले